କେତେ ସଫା जय जगन्नाथ सांग माने केबे ना केबे आम समस्त को ए सिटी लाइफ रो टिके ब्रेक दरकार हुए ना कि एमिति गोटे जगह जोठी ना ट्रैफिक रो नॉइज ना पॉल्यूशन बस फ्रेश एयर नेचर रो ब्यूटीफुल व्यू आ पूरा पीस। तो आज मु आपण मानक नहीं जाउछि ओडिसा रो केओंझर डिस्ट्रिक्ट रो गोटे हिडन जेम चक्रतीर्थ। बिलीव मी ए प्लेसटा एते ब्यूटीफुल जे वन्स विजिट कले आपण निश्चय पुणी थे आसवाक इच्छा करें। वीडियो रो एंडिंग रे जे व्यू आपण माने देखिबा को पाइबे सेटा पूरा नेक्स्ट लेवल सेटा मिस कले बहुत किसी मिस कर देबे। सो वीडियो को स्किप न करी शेष जाए निश्चय देखंतु बिकॉज द बेस्ट पार्ट इज स्टिल वेटिंग। तो लेट्स स्टार्ट आवर जर्नी। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं इस अमेजिंग रोड ट्रिप की। ऑनेस्टली मो हिसाब रे डेस्टिनेशन ठार भी जर्नीटा अधिका ब्यूटीफुल लगे। रोड रो दुई साइड रे सबुज ग्रीनरी फ्रेश एयर बर्ड्स रो स्वीट साउंड आ पूरा पॉजिटिव वाइब्स एमिति लागुतला जेमिति प्रति किलोमीटर सह सिटी रो स्ट्रेस आस्ते आस्ते पछरे रही जाउछि आ नेचर हमको वार्म वेलकम करछि। जदि आपण नेचर लवर हेतिबे तो एई ड्राइव को निश्चय एंजॉय करिवे। बिलीव मी डेस्टिनेशन पहुँचवा पूर्व ही आपण ये प्लेस को लव करेंगे। वाटरफॉल को जीवा रास्ता आम प्रथम पहुँचलु रामबाबा आश्रम आ ब्यूटीफुल शिव टेम्पल रे। मो पाई कौन सी जर्नी रो बेस्ट बिगनिंग होची भगवान ब्लेसिंग्स नहीं स्टार्ट करवा। तो आम प्रथमे बाबा भोलेनाथ को दर्शन कलु आ आश्रमटा बुली देखिलु। ऑनेस्टली एठिकार एनवायरमेंटा पूरा काम आउ पीसफुल थिला। चारिआडे सबुज प्रकृति ठंडा हावा आ मंदिर पॉजिटिव वाइब्स मन को पूरा रिलैक्स करदेला। जदि आपण मैंने केवे चक्रतीर्थ आसुचंदी तो केवल वाटरफॉल देखि फेरंतु नहीं। रामबाबा ये आश्रम और यज्ञशाला आउ ये शिव टेम्पल निश्चय किसी समय स्पेंड करंतु। ये प्लेस रो पीस आपण को लॉन्ग टाइम पर्यंत फील हेबो। आउ एबे स्टार्ट होउछि हमर एक्चुअल एडवेंचर। वाटरफॉल पर्यंत पहुँचवा सेटा बिल्कुल भी इजी नुहे। टिके रॉक्स ऊपर क्लाइम करने को पड़िबो, टिके केयरफुल वॉक मध्य करने को पड़िबो। आउ सबुठु इम्पोर्टेंट हैला सबू स्टेप रे बैलेंस मेंटेन करिया को पड़िबो। गोटे टाइम रे मते लागुतला अरे यार मु वाटरफॉल देखिया को आसी ना ट्रैकिंग चैलेंज कंप्लीट करिया को। किंतु बिलीव मी जेते जेते हमें आगु को बढ़ुथलु सेते सेते एक्साइटमेंट भी इंक्रीज होउथला। प्रत्येक स्टेप पर नेचर रो ब्यूटी आहुरी अमेजिंग लागुतला। मो माइंड रे ही गोटे कथा चलीथिला जदि जर्नी एते ब्यूटीफुल ताहले एंड रे मिलवा व्यूटा निश्चय नेक्स्ट लेवल ला हेथिबो। आ ट्रस्ट मी सेटा कंप्लीटली वर्थ इट थिला। आउ फाइनाली एबे से मोमेंटा आसी पहुँचीगला। जेमिति ही आम सामने वाटरफॉल देखागला बिलीव मी पूरा जर्नी रा थकान गोटे सेकेंड ही गायब हो गला। ऑनेस्टली कैमेरा ए ब्यूटी को 100% कैप्चर करि पारुनी। रियल लाइफ रे ए प्लेसटा आहुरी बेसी स्टनिंग लगे। जदि आपण निजे एठी आसीबे सेतेबेले बुझी पारिबे नेचर केते पावरफुल आउ केते ब्यूटीफुल हे पारे। वाटरफॉल लो कंटिन्यूअस साउंड ठंडा कूल ब्रीज बड़ बड़ रॉक्स सबुज ग्रीनरी आउ पूरा फ्रेश एनवायरनमेंट एवरीथिंग वाज जस्ट परफेक्ट। कौन सी फिल्टर दरकार ही नथिला। नेचर निजर ओरिजिनल ब्यूटी ही मास्टरपीस लगुला। पर्सनाली मते एमिति पीसफुल प्लेसेस बहुत पसंद।
एठी आसी एमिति फील हुए जे लाइफ को टिके पॉज करी फोन आउ स्ट्रेस को साइड रे रखी बस यही प्रेजेंट मोमेंट को एंजॉय करबा दरकार। केबे केबे एक्सपेंसिव ट्रिप्स नुहे, एमिति सिंपल आउ पीसफुल डेस्टिनेशन ही आम हार्ट को सबुठु अधिका हैप्पीनेस दियंती। आउ ए प्लेसटा सेही भली गोटे अनफर्गेटेबल एक्सपीरियंस। जदि आपण चक्रतीर्थ आसिया को प्लान करूछंती तो कंफर्टेबल शूज निश्चय पिंधंतु, कारण रॉक्स टिके स्लीपर हे पारे। ट्रैकिंग टाइम रे टिके केयरफुल रहिबे। आउ गोटे इंपोर्टेंट रिक्वेस्ट, प्लास्टिक बोतल, चिप्स पैकेट किंबा कोनोसी गार्बेज एठी छाड़ी जानतु नाही। ए ब्यूटीफुल नेचर को क्लीन रखिबा आम समस्तंकर रेस्पोंसिबिलिटी। लेट्स प्रोटेक्ट आवर नेचर। फुल रिटर्न करबा बेले हमको बहुत जोरे शोष लागुतला। ट्रैकिंग परे पूरा एनर्जी ऑलमोस्ट फिनिशिंग हो जाइतला। तो रास्ता रे गोटे छोट दुकान देखी आमे गोटे वाटर बोतल आ गोटे चिल कैंपा किनलु। बिलीव मी सेई टाइम रे ठंडा पानी आ कैंपार फास्ट सिपटा पूरा स्वर्ग भली लागुतला। केबे केबे एमिति छोट छोट मोमेंट्स ही जर्नी को आहुरी मेमोरेबल कर। ताहले सांग माने आजिर वीडियोटी एठी शेष करबा। वीडियोटी भल लागिथिले लाइक निश्चय करंतु आ कमेंट रे मते जणांतु नेक्स्ट केउ प्लेस रो ब्लॉग आपण माने देखिया को चाहउचंती। आ जदि चैनल ले नुआ अछंती तो सब्सक्राइब करी बेल आइकन को प्रेस करिया को बिल्कुल भी भूलंतु नाही। पुणी